वीवो मोबाइल में जब किसी का कॉल आता है तो रिंगटोन का आवाज़ सुनाई नहीं देता है, लेकिन जब आप सेटिंग में जाके बजाओगे, रिंगटोन सेटिंग में जाकर जब बजाओगे तब सुनाई देगा, और जब गाना बजाओगे तब भी सुनाई देगा। मतलब रिंगर ओके है। सेटिंग में कुछ प्रॉब्लम है, इसलिए रिंगर फ़ोन आने पे सुनाई नहीं देता है। तो इसको ठीक कैसे करेंगे? ठीक करने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। देखिए रिंगटोन तो बज रहा है। अभी मैं फ़ोन करके दिखा देता हूँ क्या होता है। देखिए फ़ोन आ गया लेकिन रिंगटोन नहीं बज रहा है। तो इसको ठीक करने के लिए सबसे पहले सेटिंग में जाइए, उसके बाद साउंड को सिलेक्ट करिए, उसके बाद डू नॉट डिस्टर्ब यहाँ पे क्लिक करिए। उसके बाद इसको मैनुअल है, इसको डिसेबल कर दीजिए। अभी फ़ोन करके देख लेते हैं क्या होता है।